तो हेलो गाइस, आप देख रहे हैं ये वर्लपूल का फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसमें वॉइस की कंप्लेन आए हैं। हमने जाकर साइट पे देखा, कस्टमर का नाम है कि ये हेलीकॉप्टर जैसा आवाज़ करता है। तो अभी हम लोग इसको चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो हमारे जितने भी टेक्नीशियन भाई हैं जो फुल्ली ऑटोमेटिक का काम करते हैं वॉशिंग मशीन का, वो बताएं कि इसमें वॉइस की प्रॉब्लम क्यों आती है। काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है, आप नॉइज़ से ही पता कर सकते हैं। ये 6.2 kg का मशीन है वर्लपूल का। इसके गियर बॉक्स चेंज करने से क्या ये सही हो सकता है? जितने भी टेक्नीशियन हैं वॉशिंग मशीन के, कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक